दोस्तों, लगातार तेज बारिश की वजह से खेतों में बहुत सारी घास-फूस और खरपतवार उगाई है। अगर इन्हें समय पर नहीं रोका गया, तो ये हमारी फसलों की ग्रोथ को काफी नुकसान पहुंचा सकती हैं। इसलिए आज हम खरपतवार को खत्म करने के लिए एक जबरदस्त हर्बिसाइड का छिड़काव करने वाले हैं। हम इस्तेमाल कर रहे हैं नकासा कंपनी का हर्बिसाइड, जो तेज और असरदार माना जाता है। हमारे पास है 16 लीटर की डबल बैटरी स्प्रे पंप, जिसमें हमने ये घोल तैयार किया है। 150 मिली नकासा हर्बिसाइड, थोड़ा सा यूरिया और साफ पानी। जब इस मिश्रण का छिड़काव होगा, तो सिर्फ 3 घंटे के अंदर खरपतवार मुरझाना शुरू हो जाएंगी, जिससे खेत की साफ सफाई आसान हो जाएगी और हम जल्दी से अगली फसल के लिए जमीन तैयार कर सकेंगे। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और ऐसे रियल टाइम खेती के अपडेट्स के लिए वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।